हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल दीक्षा फैशन डिजाइन। दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को आपके लड्डू गोपाल जी के लिए सुंदर सी ड्रेस सिलना सिखाऊंगी, तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने लड्डू गोपाल की कोई भी ड्रेस ले लीजिए और फिर उसका नाप ले। आप लोगों को भी ऐसे ही करना है जैसे मैं इस वीडियो में कर रही हूँ। मैंने जो ये ड्रेस ली है इसके नीचे का नाप 27 इंच है। और फिर इस तरह से इस पार्ट का नाप लेंगे और ये 4 इंच है और मैं इसको 5 इंच लूंगी। अब हम इसकी बाजू का नाप लेंगे। और दोस्तों, आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और इसकी बाजू की लंबाई और चौड़ाई दोनों का नाप लेंगे। फिर जहां बाजू का जॉइंट है वहां से भी नाप लेंगे। यहां से ये 6 इंच है। अब हम कटिंग करना सीखेंगे। पहले आप कपड़ा ले, जैसे मैं वीडियो में करती हूँ आप लोगों को सेम वैसे ही करना है। जैसे मैंने स्टार्टिंग में नाप लिया था उसी के हिसाब से इसे कट कर लेंगे। और कपड़े को अलग कर लेंगे। अब हम बुकरम लेंगे, इससे हमारी ड्रेस सुंदर बन जाएगी। उसके ऊपर कपड़ा रखकर और उसके हिसाब से बुकरम को कट कर लेंगे। अब इसको और अच्छा रूप देने के लिए हम लेस का यूज कर सकते हैं और नाप लेकर लेस को भी कट कर लेंगे। अब हम इसकी बाजू के नाप से इसे भी कट कर लेंगे। ये मैंने बुकरम को सी लिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से जचा लेंगे। और अब हम लेस लगा देंगे। हम अब इसके बाजू के भी दोनों साइड लेस लगा देंगे। ऐसे ही साइड में भी लेस लगा देंगे। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए। और जैसे मैं वीडियो भी करती हूँ आप लोगों को भी ऐसे ही करना है। इसी तरह इसमें हम प्लेट डालेंगे। ऐसे ही बाजू को लगाकर इसे सिल देंगे। जैसे मैं कर रही हूँ आपको सेम ऐसा ही करना है। इससे ड्रेस सुंदर बनेगी। और मेरी वीडियो को लाइक जरूर करें।
और आप अपने लड्डू गोपाल जी के लिए ऐसी भी ड्रेस जरूर सिलना। और आप देख पा रहे हैं कि ये ड्रेस कितनी प्यारी लग रही है। और जन्माष्टमी में आप अपने लड्डू गोपाल जी को ऐसे ही ड्रेस पहनाएं। तो जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो गाइस, मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो लाती रहूंगी। Thank you guys for watching my video.